कफ सिरप तस्करी मामले में ईडी ने बड़ी कार्रवाई की है। यह खबर आपको बताएंगे। शुक्रवार सुबह लखनऊ, रांची, अहमदाबाद और देश भर के कुल 25 ठिकानों पर एक साथ प्रवर्तन निदेशालय का छापा पड़ा। लखनऊ में सुबह 6 बजे ईडी की टीम एसटीएफ के बर्खास्त सिपाही आलोक प्रताप सिंह के आलीशान घर पर पहुंची। वो घर की तस्वीर में हम आपको दिखा रहे हैं, देखिए। घर से संदिग्ध दस्तावेज, बैंक फाइल्स, डिजिटल डिवाइसेस और हवाला से जुड़े जो भी रिकॉर्ड यहां से बरामद हुए हैं उसको लेकर जांच पड़ताल हो रही है। आलोक एसटीएफ की गिरफ्त में है। सहारनपुर के शास्त्री नगर में सिरप तस्करी मामले के आरोपी राणा बंधु विभोर और विशाल के घरों पर भी छापेमारी चल रही है। दोनों भाइयों की गिरफ्तारी सबसे पहले हुई थी। इनके नाम से एबॉट प्राइवेट लिमिटेड फर्म भी है। विभोर राणा श्रीराम सेवा के राष्ट्रीय अध्यक्ष और बीजेपी नेता है। वाराणसी में सरगना शुभम जायसवाल और उसके सहयोगियों के घर पर भी ईडी छापेमारी कर रही है। शुभम जायसवाल दुबई में छिपा हुआ है और इस अवैध कारोबार के नेटवर्क में अब तक 6 बड़े और 68 अन्य आरोपी गिरफ्तार हो चुके हैं। 2 दिसंबर के मामले में ईडी की जांच शुरू हुई थी। अब मनी लॉन्ड्रिंग के एंगल से भी ईडी जांच कर रही है। एजेंसीज की नजर में कुल 50 आरोपी हैं। सुमित हमारे साथ कनेक्ट हो गए हैं फोन लाइन पर, उनसे बात करेंगे। सुमित, किस प्रकार का एक्शन दिखाई दे रहा है मनी लॉन्ड्रिंग के एंगल से? जब से जांच शुरू की है ईडी ने, कहां छापा पड़ा, क्या जानकारियां, क्या डॉक्यूमेंट्स अब तक मिल पाए? देखिए, ऐसे आपको बता दूं कि जिस कोडिन कफ सिरप में ना तस्करी के 25 ठिकानों पे ईडी ने अभी छापेमारी की है और अभी भी चल रहा है। क्योंकि देखिए, अभी जो एसटीएफ की गिरफ्त में जो अभी उसका कांस्टेबल था, उसके घर से कुछ जरूरी दस्तावेज भी हाथ लगे हैं और उस दस्तावेज में ये सामने आ रहा है कि 1000 करोड़ रुपए से ज्यादा का रैकेट है ये। तो आप समझ सकते हैं कि कितनी बड़ी कार्रवाई हो रही होगी। और सबसे बड़ी बात मैं आपको बता दूं कि कफ सिरप की जो बिक्री है उसकी बिल को वैध दिखाते थे ये। अभी आपको बता दें कि जिस तरह से रैकेट इनका जो था, इनका जो इतना बड़ा सिंडिकेट था, फर्जी बिलिंग और हवाला लेटर के सहारे कफ सिरप की अवैध बिक्री की कमाई जो होती थी उसको ये वैध दिखाते थे। और कई कंपनियां ऐसी थी जो केवल कागज पे थी लेकिन जमीन पे नहीं थी। तो आप समझ सकते हैं कि इनका रैकेट कितना बड़ा होगा, क्योंकि इनके नाम पर इंटर स्टेट जो एक बिल होता है, जो आप दूसरे स्टेट में कहीं बिलिंग करते हैं तो उसको इंटर स्टेट बिल जनरेट होता है। तो ईडी इन कंपनियों की भी जानकारी ले रही है, इनके बैंक खातों को खंगाल रही है, क्योंकि इनके बैंक खातों से करोड़ों के फंडिंग हुई है, करोड़ों के लेन देन हुए हैं। तो आप समझ सकते हैं कि जो मनी लॉन्ड्रिंग का केस है ये और मजबूत होता जा रहा है, ईडी और सख्त होती जा रही है इनके ऊपर। ठीक, सुमित, बहुत शुक्रिया आपका इन तमाम जानकारियों को साझा करने के लिए।